दोस्तों देखो यार, ये चीन वाले भी पता नहीं क्या क्या खाते हैं। देखो यार, ये कुछ सीड्स हैं मेरे ख्याल से, ये लड़की खा रही है। ये उसका कवर उतार दिया। ये मतलब अपनी फिटनेस का पूरा ख्याल रखते हैं यार। क्या बात है यार, देखो बहुत मेवा शेवा खाते हैं भाई ये लोग, और खूबसूरत भी बहुत होते हैं कसम से। ये लड़की तो मुझे बहुत ही लग रही है खूबसूरत, बेशक कुछ भी खाते हैं यार। ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो।